कहते हैं ना कि सबसे असरदार कहानियां अक्सर सबसे छोटी होती हैं। तो चलिए आज हम एक ऐसी ही छोटी सी कहानी की परतों को खोलकर देखते हैं और समझते हैं कि कैसे सिर्फ कुछ लाइनों का एक पैराग्राफ हमारे दिल पर इतनी गहरी छाप छोड़ सकता है। तो ये है वो कहानी। चलिए एक पल के लिए इसे बस महसूस करते हैं। एक लड़के को सड़क किनारे एक छोटा सा घायल पक्षी मिला। उसने उसे बड़े ध्यान से अपनी हथेलियों में लिया और फुसफुसाते हुए कहा, चिंता मत करो, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। फिर हर दिन वो उसे दाना और पानी खिलाता रहा, तब तक जब तक कि उसके पंख फिर से मजबूत नहीं हो गए। एक सुबह वो पक्षी ऊंची आसमान में उड़ा और जाने से ठीक पहले उसने एक चक्कर लगाया। लड़का मुस्कुराया, ये समझकर कि प्यार का मतलब कभी कभार जाने देना भी होता है। हर कहानी की शुरुआत आप जानते हैं, एक चिंगारी से होती है। एक ऐसा पल जो सब कुछ बदल देता है और हमें एक सफर पर ले जाता है। देखिए सिर्फ एक लाइन, और इसी एक लाइन में हमें सब कुछ पता चल गया। एक लड़का है और एक बेबस घायल पक्षी है, और उसी पल हम कहानी से जुड़ जाते हैं, है ना? मन में फौरन एक सवाल आता है, अब क्या होगा? क्या लड़का उसकी मदद करेगा? और ठीक यहीं पर कहानी एक दोराहे पर खड़ी है। लड़का अगर चाहता तो उसे अनदेखा करके आगे बढ़ सकता था और बस कहानी वहीं खत्म हो जाती। लेकिन नहीं, उसने करुणा को चुना और इसी एक फैसले ने इस कहानी को जन्म दिया। तो ठीक है, लड़के ने मदद करने का फैसला कर लिया, लेकिन कोई भी रिश्ता एक पल में तो नहीं बनता। वो बनता है उन छोटे छोटे कामों से जो हम रोज करते हैं, और यहीं से कहानी में असली इमोशनल गहराई आती है। सोचिए, लड़के का रोज उसे खिलाना, उसकी देखभाल करना और बस सब्र के साथ इंतजार करना, ये सब क्या है? ये धैर्य और समर्पण की एक खामोश भाषा है। यहीं वो गहरा रिश्ता बनता है, लड़के और उस नन्हे पक्षी के बीच, और हम भी कहीं ना कहीं उस रिश्ते से जुड़ जाते हैं। और फिर आखिरकार वो दिन आता है, वो दिन जिसका लड़के को इंतजार भी था और शायद थोड़ा डर भी। उसकी सारी मेहनत, सारी देखभाल अब एक ही पल पर आकर टिक गई है, क्लाइमैक्स का पल। जरा सोचिए, उस लड़के के दिल में उस वक्त क्या चल रहा होगा? क्या उसकी मेहनत सच में रंग लाएगी? क्या वो नन्हा पक्षी उड़ पाएगा? हवा में एक उम्मीद है और साथ ही एक हल्की सी घबराहट भी। और फिर होता है वो एक चक्कर। वो पक्षी बस सीधा उड़कर जा सकता था, लेकिन नहीं, वो एक पल के लिए रुका। वो जो एक घेरा बनाया, ऐसा लगा मानो बिना कुछ कहे वो कह रहा हो शुक्रिया या शायद अलविदा। बस इसी छोटे से इशारे ने इस रिश्ते को एक बेहद खूबसूरत अंजाम दिया। देखिए, किसी भी कहानी का असली जादू तो उसके अंत में होता है, जहां पूरी कहानी का मतलब समझ आता है। तो यहां सबक क्या है? लड़का जो महसूस कर रहा है, उसे हम निस्वार्थ प्रेम कह सकते हैं। ये प्यार का वो रूप है जब किसी और की आज़ादी और खुशी में ही अपनी खुशी मिलने लगे, भले ही इसका मतलब उनसे दूर होना ही क्यों ना हो। और दोस्तों, यही इस कहानी का दिल है। लड़के की वो जो मुस्कान है ना, वो किसी नुकसान की नहीं है, बल्कि एक गहरी, एक मैच्योर समझ की है। उसने कुछ खोया नहीं, बल्कि प्यार का एक बहुत बड़ा सबक सीखा है। ये छोटी सी कहानी हमें कितना कुछ सिखा जाती है ना? और ये हमें एक बड़े सवाल पर भी लाकर खड़ा करती है। आखिर हम इंसानों को इन कहानियों की जरूरत ही क्यों पड़ती है? कहानी के आखिर में लेखक का ये सवाल असल में हम सबके लिए है। हमें ये सोचने पर मजबूर करता है कि आखिर क्यों हम ऐसी इमोशनल कहानियों की तरफ खिंचे चले जाते हैं। इनमें ऐसा क्या खास है? और शायद इसका जवाब यही है। कहानियां असल में जिंदगी से भागने का रास्ता नहीं है, बल्कि उसे समझने का एक नक्शा है। ये हमें याद दिलाती हैं कि दया, जुड़ाव और यहां तक कि किसी को जाने देने का दर्द भी, ये सब इंसान होने का एक बहुत ही खूबसूरत हिस्सा है।